वेलकम नजमी हेल्थ केयर। ऐसे अफराद जिनको खांसी हो जाती है, चाहे सर्दियों के मौसम में हो चाहे गर्मियों के मौसम में हो, ये सिरप जो है इसका नाम है पल्मानॉल सिरप। आप लोग इसका इस्तेमाल करेंगे। ऐसे अफराद जो सिगरेट तंबाकू नोशी का इस्तेमाल करते हैं, उनको बलगमी खांसी हो जाती है या उनको खुश्क खांसी हो जाती है, उनके लिए बहुत ही अच्छा सिरप है। ऐसे अफराद जिनको फेफड़ों में मसला है, खांसी के साथ दर्द होता है, वो भी इसका लाजमी इस्तेमाल करें। और ये खुश्क खांसी में भी इस्तेमाल होता है। इसके इंग्रेडिएंट्स आप गौर से देख सकते हैं, आप लोग इसकी प्राइस देख सकते हैं। और ये सिरप बहुत ही अच्छा है। पाकिस्तान में तीसरे नंबर पर ये बहुत अच्छा सिरप आता है खांसी के लिए, जो कि सस्ते सिरप में इसका शुमार होता है। आमतौर पर डॉक्टर हजरात इसी को रिकमेंड कर देते हैं। ये बहुत अच्छा, आज से 40 साल पहले की कंपनी है। ये सिरप माशाल्लाह बहुत से लोग इस्तेमाल कर चुके हैं, बहुत से लोग फ़ायदा ले चुके हैं। ऐसे अफराद जिनकी खांसी जाने का नाम नहीं लेती, वो यही सिरप पल्मानॉल इस्तेमाल करें। ऐसी खांसी जो बहुत देर से है, सिगरेट नोशी की वजह से है, वो इसका लाजमी इस्तेमाल करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें।